हेलो दोस्तों, ये है चेस्ट एंड कोल्ड जो कि सर्दी खांसी बुखार में बहुत बेहतरीन काम करती है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो पैरासीटामोल, फिनाइलफिरामाइन, हाइड्रोकोलाइन, कैफीन एंड डेरिफेरिमाइन हाइड्रोकोलाइन पाया जाता है। अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत हो, खांसी हो, सर्दी हो, सर दर्द कर रहा है या रनिंग नोज हो, उसमें बहुत बेहतरीन काम करेगी। इस टैबलेट का बहुत अच्छा रिजल्ट है, आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमें चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करें। थैंक यू सो मच।